अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद सैन और आप देख रहे हैं स्नाइन ऑटो बाइक रिपेयरिंग। दोस्तों, अगर आपकी बाइक में मसला है तो जैसे आप फ्रंट व्हील आवाज़ करने लगे या आवाज़ सुने, देखें किस तरह इसकी आवाज़ आ रही है। अगर इस तरह की आवाज़ कर रही हो आपकी मोटरसाइकिल, तो आपने इसमें गफलत नहीं करनी, इसको फ़ौरन ये काम कराना है, नहीं तो आपका पूरा व्हील का जो हब है ये ख़त्म हो सकता है। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक नहीं है तो लाइक कर दें, एक प्यारा सा कमेंट भी कर दें हमारे हौसला अफजाई के लिए। बिना टाइम ऐसे कहिए चलते अपनी वीडियो की जानिब। आपको बताता हूँ किस तरह इसका काम करना है, ये किस वजह से आवाज़ करती है मोटरसाइकिल। सबसे पहले आपने करना क्या है दोस्तों, इसको 14 mm की यहाँ पे गोटी पाना कोई भी चीज़ लगा के इसको व्हील को खोल लेना है। व्हील खोल के दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ इसमें मेन मसला क्या है, ताकि आपको ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो। सिर्फ और जस्ट आपको एक नाटी खोलना पड़ेगा, इसका एक्सल बाहर निकालना है आपने। सबसे पहले व्हील खोल के दोस्तों आपने इसको सील को बाहर निकालना है। सील को मैंने जैसे बाहर निकाला, ये देखिए आपके आंखों के सामने बैरिंग टूटा हुआ है। ये ना समझने कि भाई हम इस चीज़ का हमें पता है, हम खुद रिप्लेस कर सकते हैं। अक्सर तो जो मसला आता है ना, नीचे वाली जो खून है ना, ये वाली बैरिंग की, ये इसमें यहीं पे रुक जाती है, जिस वजह से निकलने में थोड़ा मसला होता है। ये भी मैं आपको बताऊँगा किस तरह इसको निकालना है अगर यहीं पे खड़ गई तो। इस तरीके से आपको स्क्रू या कोई चीज़ ये जो मैंने उठाई हुई है ना, ये पीटर नहीं होता, डीजल पीटर जो जिससे हम जो ना ट्यूबवेल वगैरह चलाते हैं, ये उसका वाल है हेड का। ठीक है, मैं ये यूज़ कर रहा हूँ। इतनी सी पतला हो, ये आगे वाला एक्सल ना हो, फिर ये कि सेंटर में जैसे लगाएंगे बैरिंग को चोट नहीं लगेगी। अगर नया मॉडल होगा तो फिर आपको इस तरीके से यहाँ से खोलना पड़ेगा दोस्तों, यहाँ से बैरिंग को निकालना पड़ेगा। अगर पुराना मॉडल हो, यूनिक हो या कोई मॉडल हो, उसको आप यहाँ से निकाल सकते हैं। मैं इस वजह से यहाँ से निकाल रहा हूँ, उसकी वजह क्या है, ये बैरिंग टूटा हुआ है, जैसे मैं इसको यहाँ पंच करूँगा ये कोन निकल जाएगी। हमने ऐसा ऐसा इसको तरीके से निकालना है ताकि ये बैरिंग सेंटर में से ना निकले। ठीक है दोस्तों, ये निकल गया। अब जो है ना मैं इसको थोड़ा घुमाता हूँ, इसके जो है ना ये जो गोलियाँ है ना एक साइड पे हैं, ताकि बराबर आ जाए, इधर इधर कोने में बराबर खड़ी हों। फिर हम जैसे हम पंच करेंगे ये फिर निकलेगा नहीं सेंटर वाली कोन, फिर पूरा बाहर निकलेगा बाहर। मेरे पंच करने से, सेटिंग करने से पहले ही मैंने जो सेटिंग कर रहा था, इसकी जो गोलियाँ हैं ये मेन सेंटर वाली कौन ये बाहर निकल गई। अब मैं इसको कोशिश करूँगा, ये मेरे पास एक आधा टूल मौजूद है, एक सरिया है थोड़ा सा टेढ़ा हुआ है और यहाँ पे ठीक है थोड़ी सी इसकी झरी बनी हुई है। मैं इससे फिर इसको यहाँ पे पंच करूँगा उल्टी साइड पे। इस तरीके से देखते हैं, अगर निकल जाए तो बेहतर, अगर नहीं निकलेगा तो फिर मैं आपको दूसरा तरीका बताऊँगा जिससे आसानी बाहर निकल जाएगा। अच्छा दोस्तों, मैंने जिस तरीके से इसको पंच किया, इसकी में से क्यों वजह यह है कि यहाँ पे कलर पे, यहाँ पे जैसे मैंने टूल रखा जगह नहीं है, जिस वजह से कोई यहाँ पे चोट लगे सही से, ये इसकी बैरिंग की कलर बाहर निकले। अब करना क्या है, आपने ग्रीस ले लेनी है। ठीक है, ग्रीस थोड़ी सी यहाँ पे लगा लें, जो सेंटर वाला हमने बाहर निकाला था। ठीक है, उसके बाद इसके गोले यहाँ पे चिपका दें आप। ठीक है, इस तरीके से आपने भी लगाना है। गोले को मैं एक साइड पे खड़ा करूं, फिर होगा ये कि जो है ना बैरिंग की फिर सेंटर वाली कौन निकल जाएगी। इस वजह से मैं ना हर को अपनी अपनी जगह पे, एक को दूसरे कोने में, दूसरे को चौथे कोने में, इस तरह इसको मैं अपनी अपनी जगह पे थोड़ा खड़ा कर रहा हूँ ताकि बैरिंग निकलने में आसानी हो। ठीक है दोस्तों, इस तरह आपने भी करना है। ये देख रहे हैं आप, इसी तरह आपने गोले को खड़ाना है। ठीक है, अब मैंने इसको यहाँ पे उल्टा कर दिया है, उल्टा करके फिर यहाँ पे आपने ऐसा ऐसा इसको पंच करना है। अब दोस्तों ये देखें निकल चुका है, लेकिन इसके छर्रे और बैरिंग फिर दोबारा निकल गया है, लेकिन कोई मसला नहीं, हमारा जो काम था वो सॉल्व हो गया। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आपने इसके बैरिंग किस वजह से ख़त्म होते हैं दोस्तों, अक्सर तो जो है ना ये वाली साइड है ना, ये बाहर वाली है, यहाँ पे सील थोड़ा भी लगी हो फिर भी यहाँ पे पानी लगता है, जिस वजह से बार बार बैरिंग डैमेज होता है। इस साइड में जल्दी ख़त्म होता है, इस साइड में इतना जल्दी ख़त्म नहीं होता बैरिंग, इसी वजह से जल्दी बैरिंग ख़त्म। या दोस्तों जो बैरिंग इसमें लगेगा ना, इसका नंबर 6300। ठीक है, 6300 इस बैरिंग का नंबर है, फ्रंट व्हील 70 का।
जब भी आपने बैरिंग डालना है इसमें, सिर्फ यहाँ वाली जो साइड वाली कोनी ना इस पर रखना है, और गोटी रखेंगे तो फिर यहाँ से फिक्स करके रखेंगे, ठीक है। सेंटर वाली जगह पे रख के मारेंगे फिर बैरिंग डैमेज हो जाएगा। उसके बाद ये वाली गोटी आपने सेंटर में लाजमी रखेंगे, अगर नहीं रखेंगे तो फिर होगा क्या, व्हील जाम हो जाएगा। उसके बाद किसी में रबड़ होता है, किसी में नहीं होता, कहीं पे ये वाशर लगी होती है, क्योंकि ये सेंटर बनाए रखती है। फिर ये कि ये गोटी सेंटर में होगी तो फिर एक्सल सही से आएगा, नहीं तो फिर एक्सल डालने में मसला होगा आपको, ये व्हील एक्सल, ठीक है। इस रबड़ का ये फ़ायदा होता है। अब तो उसी तरह आसान सा काम है, जिस तरह हमने खोला था उसी तरह फिर इसका एक्सल लगा लेना है, और इसमें ज़्यादा मसला नहीं होता व्हील में। का नट टाइट करने से पहले आपने व्हील को घुमा के इसकी ब्रेक लगानी है। उसके बाद आपने इस गोटी वाले पाने से इसको एक्सल को टाइट कर लेना है फुल। ब्रेक मारने का फ़ायदा ये होता है दोस्तों, व्हील कभी जाम नहीं होगा, क्योंकि अब जी मैं आपको आवाज़ सुनाता हूँ। जो पहले आपने आवाज़ सुनी थी, आप सुने आवाज़ वो है या नहीं? बिल्कुल व्हील अब खामोश चुका है, क्योंकि मसला यही था जिससे ज़्यादा बैरिंग टूट गया था। अगर इसको बैरिंग टूटे हुए को हम दोबारा इसको चलाते मोटरसाइकिल को, फिर अब हमारा डैमेज हो सकता था। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दें, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं फिर न्यू वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।